आपको बता दें कि रामविलास पासवान ने जब वो रेल मंत्री थे उस समय उन्होंने एक रेल का स्वीकृति किया था, जिसके बाद से वहीं पे उसे स्टॉप कर दिया गया था। लेकिन अब पीएम मोदी 24 अप्रैल को बिहार दौरे पे रहेंगे। इसी दौरान पीएम मोदी ने बिहार वासियों को खुशखबरी देने के साथ साथ जो रेल वहीं पे स्टॉप हो गया था उसको आगे बढ़ाएंगे। आपका उसका लोकेशन बता दें तो खगड़िया से लेके अरौली तक का वो रेल यात्रा है, जो रेलवे लाइन है, उसको अब पीएम मोदी आगे बढ़ाने की काम 24 अप्रैल से करने जा रहे हैं। लेकिन सबको लेकर आपकी क्या राय है, कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा।